क्या कभी आपने किसी फ्लाइट में सफ़र किया है? अगर नहीं तो फिल्म या ब्लॉग में किसी को सफ़र करते हुए जरूर देखा होगा। इस दौरान आपने एक बात जरूर नोटिस की होगी कि यात्रियों की मदद के लिए ज़्यादातर महिला स्टाफ ही होती हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि ऐसा क्यों होता है? चलिए मैं आपको बताता हूँ। यह एक बहुत ही बड़ा साइकोलॉजिकल फैक्ट है कि कई लोग पुरुषों की वजह महिलाओं की बातों को ज्यादा ध्यान से सुनते हैं और सुनते भी नहीं हैं बल्कि उनकी बातों पर अमल भी करते हैं। फ्लाइट में सेफ्टी गाइडलाइंस और जरूरी दिशा निर्देशों का पालन करना जरूरी होता है। इसलिए फ्लाइट में ज्यादातर एयर होस्टेस ही इन सब बातों का ऐलान करती हैं। फ्लाइट स्टाफ में महिलाओं को ज्यादातर चुने जाने की एक बड़ी वजह यह भी है कि उनका चरित्र पुरुषों की अपेक्षा ज्यादा कोमल, उदार और विनम्र होता है। उनके इसी उदार चरित्र के चलते यात्रियों के मन में फ्लाइट कंपनी के प्रति एक सकारात्मक छवि बनती है। एक विमान में जितना कम वजन होगा उतना ही उसका ईंधन और पैसा बचेगा। इस कड़ी में महिलाओं का वजन पुरुषों की अपेक्षा कम होता है और कम वजन विमान कंपनी के लिए एक फायदे का सौदा होता है। अक्सर फ्लाइट में पतली और कम वजन की महिलाओं को ही ज्यादातर देखा जाता है। इसकी सबसे बड़ी वजह यही है। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो पे एक लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।